हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते, राधे राधे। हाजिर हूँ मैं आज आपको एक और स्नीजिंग वीडियो लेके, जो कि मोस्ट रिक्वेस्टेड वीडियो है। इसके लिए बहुत सारे फ्रेंड्स ने रिक्वेस्ट की है, तो आज मैं हाजिर हूँ अपनी वीडियो को लेके। और मैंने पहले भी 2 स्नीजिंग वीडियो बनाए हैं, तो आप लोगों को वो बहुत ज़्यादा पसंद आई थी। तो अब मैं ये तीसरी वीडियो लेकर आई हूँ। अगर वीडियो पसंद आए आप लोगों को, इसको भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर, लाइक, सब्सक्राइब करें चैनल को मेरे। तो मैं अब इस बार अपनी जो स्नीजिंग वीडियो लेकर आई हूँ, तो वो है मेरी लाल मिर्च के साथ। तो हाँ जी हाँ, आपने सही सुना। तो अभी मैं आपको करके दिखाऊंगी लाल मिर्ची के साथ स्नीजिंग वीडियो कि लाल मिर्ची से मुझे छींक आती है कि नहीं। तो ये है मेरी लाल मिर्ची। तो और ये है मेरी एक हरी मिर्ची। और ये है मेरा एक छोटा सा कागज का टुकड़ा। और ये है मेरी कॉटन। तो मैं इन चारों से ट्राई करूंगी, ज्यादा से ज्यादा स्नीजिंग करना चाहूंगी आप लोगों के लिए। और हाँ, आप भी ध्यान रखना, अगर आपको पसंद आए मेरी स्नीजिंग चैलेंज तो वीडियो को लाइक जरूर करना फ्रेंड्स, क्योंकि मैं बहुत मेहनत करती हूँ। मेरे घर में डांट भी पड़ जाती है इस चीज के लेकिन आपके लिए मैं वीडियो बना के लाती हूँ। तो शुरू करती हूँ अपनी वीडियो और चलती हूँ अपनी चैलेंज की ओर। तो अब मैं पहले तो मिर्ची से करके दिखाऊंगी। ये है मेरी मिर्च, जिसको मैं तोड़ लेती हूँ, ठीक है ना। मैंने इसको तोड़ लिया है। अब शुरू करती हूँ वीडियो। नहीं आ रही मुझे छींक इस मिर्ची से, बिल्कुल भी नहीं आ रही। पता ना कैसी मिर्ची है, मुझे छींक बिल्कुल नहीं आ रही है इस मिर्ची से। चलो ट्राई करते हैं हरी मिर्ची से, अगर इससे होता है तो। इससे भी नहीं हो रहा। हरी मिर्ची से मुझे छींक नहीं आ रही है। अब चलो कॉटन से ट्राई करती हूँ, अगर कॉटन से होता है तो। कॉटन से मुझे छींक आ चुकी है। अब मैं इसमें ट्राई करती हूँ। मुझे मिर्ची बहुत तेज लग रही है, मेरी नोज में मिर्ची चली गई है। इसमें भी मुझे आ गई है। अब मैं आपको इससे करके दिखाती हूँ, इससे होता है या नहीं होती। इसको रख देती हूँ एक तरफ को, डस्टबिन में डाल दूंगी इसको। अब इससे करके दिखाती हूँ। मुझे इससे भी आ गई है छींक। मिर्च ज्यादा लग रही है फ्रेंड्स मुझे। एक बार इस पे और ट्राई करती हूँ आपके लिए। मैं नहीं चाहती 2 वीडियो से मेरी बेकार जाए ये वीडियो। मैं चाहती है वीडियो मेरी बहुत अच्छी लगे आप लोगों को। इससे भी मुझे 2 आ गई है। बहुत ज्यादा मिर्ची लग रही है मुझे, मेरे को आंसू भी आ गए फ्रेंड्स। अब वीडियो पसंद आए तो प्लीज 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 ज्यादा से ज्यादा लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को। तो बस इतना ही आज के लिए। बाय बाय, टेक केयर।